नमस्कार। आज हम लोग जा रहे हैं लखनऊ के वन ऑफ द मोस्ट एंशिएंट टेम्पल। ऐसा भी माना जाता है कि ये लखनऊ शहर का सबसे प्राचीन मंदिर है। यह है प्राचीन बटुक भैरव मंदिर, जिसे किसी और ने नहीं, भगवान राम के अनुज लक्ष्मण ने ये लखनऊ शहर बसाने से पहले सबसे पहले एज अ द्वारपाल, एज अ रक्षक, एज अ क्षेत्रपाल, एज अ कोतवाल उन्होंने सबसे पहले भगवान बटुक भैरव की स्थापना की। भारत में दो भैरव के जो मंदिर हैं वो स्वयंभू हैं। एक है काशी का काल भैरव मंदिर और दूसरा है लखनऊ का बटुक भैरव मंदिर। तो आज हम लोग जा रहे हैं बटुक भैरव जी के दर्शन करने। हमारे साथ बने रहिए। भैरव यानी रुद्र का अवतार और बटुक भैरव यानी भगवान भैरव का बाल स्वरूप। ऐसा भी माना जाता है कि बटुक भैरव का जन्म ही हुआ था माँ काली के उग्र रूप को शांत करने के लिए। बटुक एक 7-8 साल का लड़का है और जिसके पास वो सारी शक्तियाँ हैं जो कि काल भैरव के पास होते हैं। तो बटुक भैरव जी के देश में बहुत सारे मंदिर हैं, उसमें से ये लखनऊ का मंदिर सबसे प्राचीन माना जाता है। तंत्र में भैरव को अक्सर एक काले कुत्ते के साथ दिखाया जाता है। ये काला श्वान या कुत्ता भैरव का वाहन है तथा भक्तों को दुष्ट आत्माओं से बचाता है। चल क्या सामान? भैरव एक तामसिक देवता है तथा उन्हें प्रसन्न करने के लिए तामसिक विधियां भी अपनाई जाती है। हमने भैरव को मदिरा चढ़ाया। तंत्रों में भैरव को शमशान का राजा कहा गया है और उन्हें तांत्रिकों में सबसे बड़ा सिद्ध कहा गया है। वो शमशान में विराजमान है तथा हर एक शक्तिपीठ का रक्षा करते हैं। जितने शक्तिपीठ उतने भैरव। इनमें से बहुत सारे भैरव हैं, जैसे स्वच्छंद भैरव, काल भैरव, कपाल भैरव। आज हमने लखनऊ के बटुक भैरव जी के दर्शन किए, परंतु सारे भैरवों को याद करते हुए आप मेरे साथ बोलिए, ओम भैरवाय नमः, ओम भैरवाय नमः, ओम भैरवाय नमः, ओम बटुक भैरवाय नमः।